है गाइस, तो आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ हम क्रिम्पिंग किया हुआ हेयर पे हम कैसे हेयर स्टाइल्स बना सकते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम एक पफ बना सकते हैं। पफ बहुत ही बढ़िया बनेगी क्रिम्पिंग किया हुआ हेयर पे। आपको हेयर सेटिंग्स पे भी नहीं लगाना पड़ेगी। आप लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, लेकिन ना लगाओगे तो भी चलेगी, तो भी ये बहुत बढ़िया बनेगी। बिल्कुल सेट होके रहेगी। तो एज ए कुछ सी कितनी बढ़िया बनी है। तो आप इस तरीके से भी सोच सकते हो। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट की ओर। तो हम इसको हाफ टॉप नॉट पान भी बना सकते हैं। तो आप इस तरीके से भी छोड़ सकते हो। देन आप एक यहाँ पे पान भी बना सकते हो, मेसी पान भी बना सकते हो एक। ये भी बहुत ही बढ़िया बनेगी। एक्चुअली क्रिम्पिंग किया हुआ हेयर पे जो भी हेयर स्टाइल बनाना वो अच्छे से सेट होकर रहता है, बहुत ही बढ़िया लगती है और मेसी मेसी लुक आती है जो बहुत ही अच्छी लगती है। तो आप मेरी ये क्रिम्पिंग नेचुरल क्रिम्पिंग जो हेडलेस है ये आप अभी तक नहीं देखे हो तो मैं मेंशन कर दूँगी लिंक स्क्रीन पे, तो आप चेक कर सकते हो कि मैं ये जो क्रिम्पिंग की हूँ ये कैसे की हूँ। बिल्कुल हेडलेस क्रिम्पिंग की हूँ। ये अच्छा हो गया पॉप के बिना ही बनाए तो और भी ज़्यादा अच्छी लगेगी। आपके साथ भी कर सकते हो, आपको पसंद है तो, या फिर आप ऐसे ही कर सकते हो। मैं पहले एक बन बनाकर दिखा देती हूँ। मिस्सी बन पूरा हेयर को हम उठाएंगे इस तरीके से और फिर हम इसको टाई अप कर लेंगे। तो आप चाहे तो इसको ऐसे भी सोच सकते हो। आपकी हेयर बहुत ज़्यादा लंबी है तो ये नीचे तक आएगी। तो आप ऐसे भी सोच सकते हो। तो मैं आपको बाल बनाकर दिखा देती हूँ। तो ये बाल जो है फटाफट बन जाती है और अब जैसे मर्जी इसको बना लो, कोई भी दिक्कत नहीं है। बस इसको घुमाकर सेट कर दो बॉबी पिन से, तो ये बन जाएगी। क्रिम्पिंग किया हुआ और फिर कर्ली हेयर पे बहुत ही अच्छी से मेसी बन जाती है, बिल्कुल आसानी से बन जाती है।
देख लेते हैं नेक्स्ट हेयर स्टाइल। देन आप ऐसे ही पूरे हेयर को उठाकर एक लूसी बन बना सकते हो, पफ के बिना ही, वो भी अच्छी लगेगी। तो आप ऐसे भी रख सकते हो, बहुत ही क्यूट सी लुक आती है। और आप एक साइड में भी कर सकते हो, इसको एक साइड में भी बना कर रख सकते हो, बहुत ही अच्छी लगेगी। इस तरीके से इतनी अच्छी बन जाती है, बहुत जल्दी बन जाती है। चलिए आप नेक्स्ट हेयर स्टाइल दिखा देते हैं। इसको बीच में लाते हैं और सेम तरीके से हम बीच में भी बन बना सकते हैं। तो आप देख सकते हो ये पाप के बिना ही ज्यादा अच्छी लग रही है वैसी बात। तो चलते हैं नेक्स्ट हेयर स्टाइल की ओर। तो मैं इस तरीके से एक पफ बना लिया, तो ऐसे भी बहुत ही अच्छी लगती है। फिर हम दूसरे थोड़ा सा इस तरीके से कम कर लेंगे, तो यहाँ पे पफ बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये भी कितनी अच्छी लग रही है हेयर स्टाइल में। और आप चाहे तो यहाँ पे एक फ्लावर भी लगा सकते हो। आप अगर वैलेंटाइन डे पे, हॉलीडे पे, कोई पार्टी में जा रहे होंगे तो आप यहाँ पे एक फ्लावर लगा सकते हो। और आप यही हेयर स्टाइल साड़ी में करना चाहते हो तो उसके लिए आप इसको थोड़ा सा इस तरह से बना सकते हो। शादी पार्टी में जाने के पहले आप इस तरीके से थोड़ा सा क्रिम्पिंग बनाकर आप जा सकते हो। हेयर स्टाइल बहुत ही अच्छी लगेगी। और पीछे से आप बन बना सकते हो या फिर ऐसे ही छोड़ दे सकते हैं। और इस तरीके की हेयर स्टाइल बनाकर एक इस तरीके से पॉइंट बनाकर, लो पॉइंट बनाकर कोई भी ड्रेसेस के साथ इस तरीके की हेयर स्टाइल भी बना सकते हो। आप
पैंट में बनाइए, कुर्तीस में बनाइए, ड्रेसेस में बनाइए तो भी बहुत अच्छी लगेगी। जब आप लो पोनीटेल बनाएंगे तो, और आप साड़ी के साथ भी ऐसे बना सकते हो। देन आप अगर बन बनाना चाहते हो तो आप बन भी बना सकते हो। तो इस तरीके से आप बन भी बना सकते हो साड़ी में। फिर आप साइड में इसको एक पोनी बनाकर आप इस तरीके से छोड़ सकते हो। या फिर आप साइड में बन भी बना सकते हो। तो देन आप साइड में बन कैसे बना सकते हो, आप 4 रोल या फिर ज़्यादा कुछ 4 रोल कर सकते हो, जितना भी आप चाहे रोल कर सकते हो। तो इस तरीके से आप बन बना सकते हो। तो आप इस तरीके से एक साइड में बन बनाकर जा सकते हो। यहाँ पे एक फ्लावर भी आप लगा सकते हो, वो एक्सेसरीज लगाना चाहते हो तो भी लगा सकते हो अगर आप शादी पार्टी में जा रहे हो तो इस तरीके से साड़ी में आप बना सकते हो। तो गाइस कैसी लगी आज की वीडियो? अगर अच्छी लगी है देन प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरीके की इंटरेस्टिंग वीडियो से आप मिस ना हो। और फिर मिलते हैं ज़बरदस्त नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। टेक केयर, बाय बाय।